सभी साथियों को नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे एक और नए वीडियो में। तो जैसा कि आपको पता है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट की टाइपिंग लगी हुई है बच्चों की, और मैं लगातार आप लोगों से जुड़ा हुआ हूं। जब भी मैं लाइव आता हूं तो आप लोगों की बहुत सी टाइपिंग को लेकर क्वेरीज होती हैं और डाउट्स होते हैं, उनको मैं क्लियर करता हूँ। और बाकी जो अभी टाइपिंग में एडवांस लेवल के बच्चे हैं जिनकी स्पीड हिंदी में अब 35 की आ रही है और इंग्लिश में लगभग 40 का आ रही है, तो वो लोग अब ज़्यादा ही स्पीड के पीछे ना भागें। अब वो कोशिश ये करें कि अपनी एक्यूरेसी को ज़्यादा अच्छे से मेंटेन करके चलें, क्योंकि अगर स्पीड आप 50 की भी निकाल देते हैं या 100 की निकाल दें तो मैक्सिमम नंबर आपको 25 ही मिलेंगे और आपको ऊपर से कोई ब्रेवरी का कोई ऑनरशिप नहीं मिल जाएगी, कोई अवार्ड नहीं मिलेगा। तो कोशिश करिए कि अब एक्यूरेसी आपकी सही जाए। बाकी जो बच्चे बिगनर हैं या इंटरमीडिएट लेवल के हैं, अभी भी उनको ये कन्फ्यूज़न आ रही है कि भैया ना तो स्पीड बढ़ पा रही है, और अगर स्पीड बढ़ा रहे हैं तो गलतियाँ ज़्यादा हो रही हैं, गलतियाँ ज़्यादा कर रहे हैं तो स्पीड कम होती चली जा रही है उनकी। अब इस फैक्टर में क्या करना चाहिए उन लोगों को कि उनको कुछ चीज़ों में ध्यान रखनी पड़ेंगी आपको। और एक मैंने सॉफ्टवेयर देखा एक नया, एक्चुअली ऐसे मैं बच्चों को देख रहा था आज गूगल पे टाइपिंग से रिलेटेड, तो मुझे एक रेपो टाइपिंग करके सॉफ्टवेयर मिला, रेपो टाइपिंग गुरु। आप ये देखिएगा, रेपो टाइपिंग गुरु है। तो मैंने इनको रीच आउट किया, इनसे बात करी, तो इन्होंने बताया कि ये भी इलाहाबाद हाई कोर्ट में और भी फर्दर जितने भी एग्ज़ाम होते हैं उससे रिलेटेड कंटेंट बच्चों को प्रोवाइड करवाते हैं। तो बात करी तो ठीक लगा मुझे भी इनका। ये जो बिगनर वाले बच्चे हैं वो कर सकते हैं, बिगनर हो गए, फिर एडवांस और फिर इंटरमीडिएट, सारे बच्चे इसमें कर सकते हैं। पहले आप जो बिगनर हैं वो कोशिश करिए, फिर उसके बाद में एडवांस लेवल के भी इनके पास में अच्छे मैटर दिया हुआ है इनके पास। अब देखिए, सबसे पहले इसको अगर आप डाउनलोड करने जाएंगे तो ये वाला जो ऑप्शन है फ्री डाउनलोड, यहाँ पर आप जाने के बाद में ये जो 107 MB वाला है आप यहाँ क्लिक करेंगे तो एक फ़ाइल आपकी यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी। डाउनलोड होने के तो कुछ इस तरह का हमारे पास में इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर हमारा इलाहाबाद हाई कोर्ट का है ये, तो जब इसको क्लिक करेंगे तो ये चला जाएगा। अब देखो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि अलग अलग स्टेट के टाइपिंग से रिलेटेड जो भी हैं सब देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर हमारे पास उत्तर प्रदेश है, तो यूपी में हमारे यहाँ पर बेसिकली जो एग्ज़ाम होते हैं वो UPSSSC कंडक्ट कराता है, और UPSI मिनिस्ट्रियल, UPPCL पावर कॉर्पोरेशन वाला, और इलाहाबाद हाई कोर्ट। करंटली में हमारे पास में जो अभी मेन टारगेट है वो इलाहाबाद हाई कोर्ट का ही है। अब यहाँ पर जब आप जाएंगे तो हिंदी के टेस्ट मिलेंगे देखने को, और 200 लगभग इंग्लिश के टेस्ट मिलेंगे। जब आप चलिए इंग्लिश में चलते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे तो लेवल 0, लेवल 1, लेवल 2, लेवल 3, ये मतलब बेसिक टू एडवांस लेवल गया है। धीरे धीरे करके आप यहाँ पर सबसे पहले इसको टाइप करिए, पहले वाले लेसन को टाइपिंग करेंगे, और आप कोशिश करिए यहाँ से आप लगभग 5-7 बार पहला पैराग्राफ टाइप कर डालिए। और जब आप टाइप करेंगे तो गलतियाँ भी होंगी, और इन गलतियों से आप ये सीखिए कि सबसे पहले आप अपने ग्रॉस स्पीड में हिंदी मिस्टेक और जो करेक्ट वर्ड होते हैं सारे काउंट हो जाते हैं। तो पहला टारगेट आपका होना चाहिए कि जो ग्रॉस स्पीड आपकी है वो हिंदी में 25 और इंग्लिश में 30 से ऊपर निकलने लगे। जब आप इतना कर लेंगे उसके बाद आप बैक स्पेस का यूज़ करके अपनी मिस्टेक्स को ठीक कर सकते हैं। स्टार्टिंग में बच्चे गलती ही करते हैं कि वो बैक स्पेस का बहुत यूज़ करते हैं, बार बार गलतियाँ होंगी। तो बैक स्पेस का यूज़ करने से क्या होता है कि ना तो उनकी स्पीड बढ़ पाती है और ना एक्यूरेसी बढ़ पाती है। अब यहाँ पर हमारे पास में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने बाउंड कर दिया हमको है कि आपको 250-300 वर्ड टाइप करने ही करने होंगे। अगर आप 250-300 वर्ड नहीं टाइप कर पाते हैं विद इन टाइम तो आप पहले से ही ऑलरेडी बाहर हो जाएंगे, डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। तो ये था डिस्कस के बारे में। अब देखो, सबसे पहले हम इसमें लेसन 1 पे चलते हैं। यहाँ पर कुछ चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, हाईलाइट है यहाँ पर आपको देखना। अब लेफ्ट साइड में आपको दिख रहा होगा कि हाईलाइट कंट्रोलर, इस पर क्या है, आप सबसे पहले जाइए नो हाईलाइट, क्योंकि इलाहाबाद हाई कोर्ट में हमारे पास में मैटर हाईलाइट करता हुआ नहीं आता है। ये चला गया। अब बैक स्पेस कंट्रोल में आप जाइएगा, एनेबल बैक स्पेस, डिसेबल या वन वर्ड। अब वन वर्ड बैक स्पेस है, ये UPSSSC के एग्ज़ाम्स में होता है तो इसको हम छोड़ देंगे, और यहाँ पर आप बैक स्पेस को एनेबल कर सकते हैं। स्क्रॉल बार आपको मैनुअली करना पड़ेगा, ऑटोमेटिक कुछ नहीं होगा। बार बार आपको यहाँ पर आकर जैसे पैसेज यहाँ पर ख़त्म होगा तो इस तरह से आपको बार नीचे करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप कोशिश ये करिए कि उतना मैटर को कम कर लीजिए जितना आपको अच्छे से मैटर दिखाई दे,
और स्क्रॉल कम करने को मिले। इस तरह से आप कर सकते हैं। सेकंड, अब यहाँ पर आपको एक स्पीडोमीटर दिख रहा होगा। जैसे जैसे आप टाइप करेंगे तो वैसे वैसे आपका स्पीडोमीटर ऊपर बढ़ता दिखाई देगा। ये उन बच्चों के लिए ठीक है जो स्पीड अपनी थोड़ी सी कम है उनकी और बढ़ाना चाहते हैं। या जैसे ही आपको देख रहे हैं कि 25 से ऊपर मेरी स्पीड जा रही है, थोड़ा सा आराम आराम टाइप करते रहिएगा। और जहाँ से आपके देख रहे हैं कि स्पीड हमारी 25 से नीचे ली गई, यहाँ पर स्पीडोमीटर दिखाई देगा तो थोड़ी स्पीड बढ़ा लीजिएगा। अब देखो यहाँ पर कुछ चीज़ें ये हैं, इधर आइएगा राइट साइड में, आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर जो वर्ड हैं आपको अपने अकॉर्डिंग इसको चेंज कर सकते हैं। जैसे ये हमारे पास में 300 वर्ड का आता है पैसेज, 300 वर्ड लिमिट लगा दी। यहाँ से हम 10 मिनट की लिमिट लगाएंगे क्योंकि 10 मिनट का ही आता है। 10 मिनट का हो गया और यहाँ पर टाइपिंग करेंगे। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें आप देख लो, जैसे ये वाला पैसेज आपको देखने को मिलेगा। आप कोशिश करिए इस पैसेज को जो बिगनर बच्चे हैं या जो इंटरमीडिएट है वो कोशिश करें 10 मिनट में टाइप करें, और उसके बाद में दूसरी बार में 9:30, 9, 8। और ये जो मैटर है लगभग आपको देखा जाए तो 7:30 से 8 मिनट वाला मैटर है, थोड़ा सिंपल है। बाकी जैसे जैसे आप इसमें आगे चले जाते हैं आएंगे मैटर थोड़ा सा आपका लेवल बढ़ता चला जाएगा। अब देखो यहाँ पर सबसे पहले मैटर टाइप करेंगे। टाइप करने के बाद में आपको दिखाएंगे आप क्या गलती कर सकते हैं और किस तरह से उनसे आपको बचना है। जब आप स्टार्टिंग करें, कुछ मैं गलतियाँ करूँगा इसमें जानबूझ के, जिससे जब हम फाइनल रिजल्ट देखें तो रिजल्ट में क्या क्या चेंजेस आ सकते हैं और क्या क्या हम सुधार कर सकते हैं इसके बारे में डिस्कस कर सकते हैं। सबसे पहले जब हम पहली लाइन टाइप करेंगे तो बहुत ही धीरे धीरे टाइप करेंगे इस तरह से, जिससे आपकी उंगलीज और जो फिंगर्स हैं वो कीबोर्ड पे इजीली फिट हो जाए। और मैंने जैसे पहले बताया कि आप लोगों को कि आप जब भी टाइप करिए तो आप कोशिश करें कि बोल बोल के टाइप करें वर्ड को, अल्फ़ाबेट को टारगेट करें। जैसे लिखा है पैट्रियोटिक, PATRIOT, इस तरह से PATRIOTI। अब देखो ये मैंने यहाँ पर क्यों किया, बड़ा वर्ड जब भी होगा आपको दिक्कत देगा। यहाँ पर थोड़ी सी अपनी स्पीड को स्लो कर लीजिए और जहाँ पर आपको दिखता है कि वर्ड छोटे छोटे आ रहे हैं तो वहाँ पर आप इसको बढ़ा दीजिए। सिंपल सी बात है। BRAVERY WANTAD 2D। अब चलो समथिंग को मैं गलत कर देता हूँ जिससे थोड़ा सा और रिजल्ट में चेंजेस आ जाए। कंट्री को मैं गलत कर देता हूँ एक बार, SUFFER। अब देखो ये सफरिंग है तो मैंने धीरे धीरे यहाँ पर स्पीड स्लो कर दी अपनी। पीपल अंडर, चलो ब्रिटिश को भी मैं एक बार गलत कर देता हूँ। अब हमारी स्पीड अगेंस्ट को मैं गलत कर देता हूँ एक बार। छोटे छोटे वर्ड को अब देखिए हमारी जो एक कांस्टेंट स्पीड से इन्फ्लुएंस को उठा देते हैं। कांस्टेंट स्पीड से 39 की चल रही है। FIGHTERS कर दें, THERSACRIFICESJOINEDMOVEMENT। चलो जल्दी हम टाइप करते हैं। सबसे पहला आपका टारगेट होना चाहिए कि कैसे भी करके एनी हाउ आपकी स्पीड, और ऐसे ही लगभग मैटर आएंगे जब तक नहीं आता है। 1700-1800 की स्ट्रोक आ जाते हैं, ज़्यादा टफ नहीं आता है। आप लोग समझते हो, कुछ वर्ड आ जाएंगे बीच में लॉन्ग, उनको आर इजीली आप स्पीड थोड़ा स्लो कर दीजिए। और जहाँ पर आपकी INSP IRING अब देखिए हम लोग लास्ट में आ चुके हैं। अब यहाँ पर आप एक बात ये देखिएगा कि बिल्कुल भी आप वेट मत करिएगा अपना CONT। जैसे ही आप अपना मैटर फिनिश करें विदिन 10 मिनट्स आप तुरंत इसको सबमिट कर दीजिए। बिल्कुल आप ये ना सोचिए कि हमारे पास में कितना टाइम रह गया है, कि हमारे पास में 2 मिनट का टाइम हमारे पास में चल रहा है तो हम लोग अब चेक कर लें, ये ना करिएगा।
जैसे आपका फिनिश हो जाए टाइपिंग यहाँ पर, आप तुरंत यहाँ पर सबमिट कर दीजिए। जो गलतियाँ तुरंत चेक करते रहिएगा कि हमारी गलती ठीक है, आप तुरंत उसको मैटर को सही कर लीजिएगा, बाद के चक्कर में ना पड़िएगा। अब देखो, तो ये देखिए, ये मैंने अपना मैटर था 7 मिनट 49 सेकंड में कम्प्लीट टाइप कर दिया है। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात ये है कि आप जैसे ही आप मैटर आपका फिनिश हो जाए, आप तुरंत उसको सबमिट कर दीजिए। अब ये ना सोचिए कि मेरे पास 2 मिनट का टाइम है, 1 मिनट का टाइम है और मैं अपने पूरा मैटर को चेक कर लूँ कि कोई गलती तो नहीं है। एक्चुअली होता क्या कि यहाँ पर आप कर लेंगे अपने घर में, लेकिन वहाँ पर एग्ज़ाम का इतना बड़ा प्रेशर होता है कि आप खुद भूल जाएंगे हम किस लाइन में थे। और इस भड़बड़ में क्या होगा कि हो सकता है कि आप का जो मैटर है वो ऑटो सबमिट हो जाए और कुछ अगर गलतियाँ आपकी रह गई तो आपकी नेट स्पीड 30 से नीचे आ जाएगी और डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। तो मतलब मेरा कहने का ये है कि जब भी आप टाइपिंग करें तो साथ ही साथ आप चेक करते रहिएगा कि मैं टाइपिंग सही करी या नहीं करी, बात का चक्कर छोड़ दीजिएगा। अब देखो, यहाँ पर मेरी ग्रॉस स्पीड थी 42 की निकली, गलतियाँ जानबूझ के 17 कर दी थी, तो मेरी कट पिट के 37 वर्ड पर मिनट की स्पीड निकल आई। 94 की मेरी एक्यूरेसी है, 64 टाइम्स मैंने अपना बैक स्पेस यूज़ किया था, 25 में से लगभग 23.5 नंबर मेरे मार्क्स आ गए और मैं क्वालिफाई हो गया। तो ये है आपको इस टाइपिंग सॉफ्टवेयर के बारे में। सेम अगर आपको हिंदी में टाइपिंग करना है तो यहाँ पर आपको हिंदी में भी मिल जाएगा इस तरह से। और ये देखिए निर्वासित उइगर वाले, यहाँ पर भी आप क्या कर सकते हैं, नो हाईलाइट कर सकते हैं, यहाँ पर हैं, बैक स्पेस इनेबल रखिएगा और इस तरह से यहाँ पर आप अपना टाइपिंग करना स्टार्ट कर दीजिए। अच्छा लगा मुझे ये। तो जिन बच्चों को, जो नए बच्चे हैं और जो बिगिनर हैं, जो इंटरमीडिएट हैं, वो यहाँ पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। बाकी एडवांस लेवल वाले बच्चे हैं, उसमें इस वाले सेक्शन में लेवल 1, लेवल 2, लेवल 3 ये टाइप कर डालिएगा। बाय नाउ वाला भी है, जब आप इसको बाय नाउ करेंगे तो ये आपको डायरेक्ट रीडायरेक्ट कर देगा सीधे इनकी वेबसाइट पर। तो यहाँ पर आपके इनके कुछ मैटर मिल जाएँ। 199 मंथली पैकेज है जिसमें इंग्लिश, मराठी, हिंदी सारे मिल जाएंगे। 25,000 लगभग 2,500 लगभग एक्सरसाइजेस हैं इसमें। गुरुदेव है, मंगल है, इंस्क्रिप्ट है, राइमिंग टेस्ट सब मिल जाएगा। ये 1 महीने का 200 का है, 299, 399, 499। और अगर इनके आप रेपो 10 की कूपन कोड लगा देते हैं तो आपको 10% का यहाँ पर डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। तो ये है वेबसाइट। थोड़ी सी मुझे ये भी अच्छा लगी वेबसाइट्स के बारे में, तो सोचा कि डिस्कस कर लूँ, क्योंकि बहुत से बच्चे थे जिनको अभी भी टाइपिंग में दिक्कत आ रही थी। और मेरा मानना बस यही है कि आप टाइपिंग करते रहिए, कहीं से भी करते रहिए, बस आपका सिलेक्शन होना चाहिए। जितना ज़्यादा आपका सिलेक्शन होगा उतनी ही ज़्यादा खुशी मुझे भी होगी कि ना कि मेरे एफर्ट कहीं ना कहीं किसी बच्चों के काम आए। ओके, तो अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।